मेरे बच्चों को या मतलब जैसे छोटे बच्चों को हम लोग क्या एडवाइस करते हैं कि अगर कफ हुआ, कंजेशन है, तो आप थोड़ा सा हनी ले लीजिए। हनी में आप जायफल, नटमेग जिसको कहते हैं, नटमेग को आप पीस के रख लीजिए। ग्राउंडेड जायफल आप 2 चम्मच हनी में पिंच फुल वो डाल दीजिए, पिंच सिनेमन और तुलसी सिरप, जो तुलसी ऑयल भी मार्केट में मिलता है, या तुलसी को आप उबाल सकते हैं, उसका पानी यूज कर सकते हैं। तो दालचीनी, नटमेग और ये तुलसी, इसी में आप जिंजर, कच्चा अदरक को कद्दूकस कर लीजिए, उसका जूस निकाल के नियर अबाउट 2 और 3 टेबलस्पून जूस निकाल के आप हनी में मिक्स कर लीजिए। अगर बच्चा बहुत यंग है, मतलब बहुत छोटा है और उसको ये अदरक का टेस्ट नहीं पसंद आता है, तो हनी का डोज आप ज़्यादा कर सकते हो। दिन में 2-3 बार आप इसको ये कफ सिरप दें बच्चों को। और उसके अलावा विक्स वेपोरब से आप उसको मसाज कर सकते हो। आप नेक पे लगा सकते हैं, चेस्ट पे लगा सकते हैं, नोज पे लगा सकते हैं। इसके अलावा आप स्टीम इनहेलेशन कर सकते हैं। स्टीम हमेशा बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहता है। अगर कंजेशन है, म्यूकस है, तो स्टीम अच्छा है, पर अगर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है तो ह्यूमिडिफायर्स मार्केट में आजकल आते हैं, एयर प्यूरिफायर आते हैं, उनको आप लगा सकते हैं। थैंक यू सो मच। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच।